दोस्तों ये है दो सबसे यूनिक पावर बैंक। पहला ये फोन चार्जर जिसके अंदर में पावर बैंक है, प्लग करने पे डायरेक्टली भी ये फोन को चार्ज करता है। इधर में डिस्प्ले भी दिया हुआ है और साथ ही साथ वायरलेस चार्जिंग भी इसमें होती है, पर इसकी बस 5000 mAh की कैपेसिटी है। पर ये दूसरी पावर बैंक 50,000 mAh की कैपेसिटी देती है। यतीश इसे पकड़ के देख, इसका वजन 1 किलो के ऊपर है। इस आईफोन 14 को 10 बार फुल चार्ज कर सकती है, पर मेरा लैपटॉप इससे चार्ज नहीं हो रहा था। इसे लंबे रोड ट्रिप्स पे ले जा सकते हो, पर गलती से भी प्लेन में मत ले जाना वरना पुलिस वाला बोलेगा।